गाइस मैं रजिस्टर आई हुई थी यहाँ पे, मैं फ्रिज चेक कर रही थी, तो मैंने सोचा क्यों ना अपना ब्लॉग चला के देखूँ ब्लॉग चलता है कि नहीं, यहाँ के वाईफाई काम कर रहा है कि नहीं, इसका टच भी काम कर रहा है। आइए मेरा ब्लॉग चेक करिए और चेक करके जाइए। तो गाइस प्लीज़ डू सब्सक्राइब, मेरा ब्लॉग भी देख सकते हो, बढ़िया फ्रिज भी चेक कर सकते हो। सी फ्रिज, आइए फ्रिज में कुछ रखा हुआ खाना पीना खाइए और फ्रिज खरीद के मेरे को गिफ्ट करके दीजिए। हो गया, सब्सक्राइब कर दो यार। सब्सक्राइब में बता रही हूँ। चलो हो गया।